India Private Limited. I am also the industry captain for the CIDC award, which was this year. And the world of concrete is a great opportunity for all in the construction industry to actually experience, learn, and share about new dimensions in concrete technology, equipment, materials, testing. I think the organizers, Informa, have done a brilliant job to bring it to India again, and it will reach more heights about sustainability in construction as well as innovations through various technologies. So I think this is a great platform, and you know, this is the platinum era of Indian construction industry, and I think we will see more glory days in the civil engineering fraternity. Thank you very much. Thank you very much. Sure. So, मेरा नाम आलोक रंजन है. I am a partner at Torrent Advisors. We primarily work with private, government, public sector and multilateral development agencies in the management advisory space. For world of concrete kind of events, this has been, I would say, the event जो globally which has been very popular, now we are seeing the next version of the event in India. I see this event as a game changer in the Indian construction industry, especially at a time when artificial intelligence as a technology is there. We, as a firm, we would be publishing a white paper on AI in the construction industry. And in this white paper, we would talk about a lot of aspects where exactly artificial intelligence as a technology can help and enable construction industry as a whole, and how exactly it is going to impact jobs or not, and how exactly it is going to augment human capabilities so that more and more opportunities will be created within the industry across different project life cycles. So I would invite all of you to join World of Concrete event. This is a great opportunity for the industry and global stage interaction. So thank you so much, Informa Markets, for providing Torrent Advisors this opportunity to be part of this great event. Thank you. Tell in English, if you don't mind. Yeah. So I briefed you about the requirement of the sustainability, basically. Luckily for us, what has happened is the measures of the sustainability is also an economical measures. In the sense, even for the roads, for that matter, if you are constructing the road, abhi kya hai, we will be using the cement. Say for example, cement concrete road jo hai. Cement road, concrete road, maintenance free hai. And also it is, it doesn't have, durability issues. It will be lasting for a long time. अभी ये सीमेंट कंक्रीट रोड आप जो यूज़ करते हैं वो कंक्रीट में इंडस्ट्रियल वेस्ट जो है, से फॉर एग्जांपल द फ्लैश स्लैग, ये जो है इंडस्ट्रियल वेस्ट है, एंड दैट वेस्ट कैन बी यूज्ड इन द सीमेंट कैन बी रिप्लेस्ड बाय डूइंग दैट. व्हाट हैपेंस इज इट्स इजी फॉर अस टू इकोनोमाइज द रोड्स, ये जो है, एंड ऑल्सो बाय स्विचिंग ओवर टू द कॉन्क्रीट रोड रादर देन द फ्लेक्सीबल बिटुमन रोड व्हाट वी आर टॉकिंग अबाउट. व्हाट हैपेंस इज दैट वो जो बहुत गड्ढे होते हैं उसका मेंटेनेंस रिक्वायरमेंट है वो कम होते जाते हैं. सो इज द मेजर ऑफ सस्टेनेबिलिटी. हम जो सस्टेनेबिलिटी का बात करते हैं वो क्लाइमेट इमरजेंसी हो रहा है. मेजर ऑफ सस्टेनेबिलिटी लकीली फॉर अस इज ऑल्सो द मेजर ऑफ इकोनॉमी, यू नो दैट इट्स पॉसिबल फॉर अस टू गेट द इकोनॉमिक रिजल्ट फ्रॉम दैट. सो and also there are a lot of techniques nowadays used. Abhi to Tomre saab ne explain kiya ki we are using the white top what topping technology, you know, usme to humko zyada entire road ko replace karne ka zarurat nahi hai. We can be doing the white topping on top of the existing road itself, and aajkal to
इवन अल्ट्रा हाई परफॉर्मेंस कॉन्क्रीट अभी बात कर रहे हैं. अल्ट्रा हाई परफॉर्मेंस कॉन्क्रीट में वी आर गोइंग टू गेट द स्ट्रेंथ ऑफ इवन अप टू 200 MPa. नॉर्मली जो कॉन्क्रीट होता है 50-60 MPa ही होता है. अल्ट्रा हाई परफॉर्मेंस कॉन्क्रीट में 200 MPa होता है. सर्विस लाइफ यूजिंग दैट ऑल्सो विल बिकम वेरी हाई. 100 ईयर्स आराम से होता है विदाउट मेंटेनेंस. आपको मेंटेनेंस करने का जरूरी नहीं है. एंड फ्रॉम दैट वे इट्स पॉसिबल फॉर अस टू मिटिगेट ऑल दिस यू नो द इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स एंड ऑल्सो द सस्टेनेबिलिटी इश्यू. होना नहीं चाहिए. सी दैट इज वेयर द इम्पोर्टेंस इज. यू नो हम कॉन्क्रीट रोड को नॉर्मली 100 ईयर्स के लिए डिज़ाइन करते हैं. कंस्ट्रक्शन ऑल्सो हैज़ टू टेक प्लेस वेरी केयरफुली. आप जो कंस्ट्रक्शन नहीं करते हैं, बराबर कंस्ट्रक्शन नहीं करता है, बराबर सुपरविजन नहीं होता है, कॉन्क्रीट रोड का क्रैक होने का संभावना ज़्यादा है. नहीं तो कॉन्क्रीट रोड इफ़ इट इज़ डन प्रॉपरली, इफ़ इट इज़ डन यूजिंग द फ्लाई ऐश, हमने जो बोला फ्लाई ऐश यूज़ करना है, स्लैग यूज़ ना करना है. फ्लाई ऐश और स्लैग यूज़ करने से ड्यूरेबिलिटी भी बढ़ता है. इट इज़ नॉट जस्ट इकोनॉमी होता है, इकोनॉमाइजेशन नहीं होता है, ड्यूरेबिलिटी भी बढ़ता है. इट कैन लास्ट फॉर ए लॉन्ग टाइम. सिर्फ आप सीमेंट यूज़ करेंगे इंस्टेड ऑफ स्लैग एज फॉर एज द फ्लाई ऐश, उसमें क्या बोलते हैं हम, हीट ऑफ हाइड्रेशन ज़्यादा होता है. हीट ऑफ हाइड्रेशन ज़्यादा होने से कॉन्क्रीट क्रैक होने का चांसेस ज़्यादा होता है. अभी हम स्लैग और फ्लाई ऐश, ये जो वेस्ट है, इंस्टेड ऑफ सीमेंट स्लैग और फ्लाई ऐश को यूज़ करेंगे, हीट ऑफ हाइड्रेशन कम होता है. नॉट ओनली इकोनॉमी इज अचीव्ड, इवन द ड्यूरेबिलिटी इज ऑल्सो अचीव्ड. वी कैन मेक द कॉन्क्रीट यू नो द क्रैक फ्री, द क्रैक फ्री कॉन्क्रीट बना सकते हैं. ज़्यादा सीमेंट यूज़ करने से कॉन्क्रीट इज मोर क्रैक प्रोन. जितना सीमेंट को व्हेन वी से सीमेंट, उसको बोलते हैं ऑर्डिनरी पोर्टलैंड सीमेंट. वो ऑर्डिनरी पोर्टलैंड सीमेंट को इफ यू यू नो रिप्लेस विद द इंडस्ट्रियल वेस्ट लाइक स्लैग एज वेल एज द फ्लाई ऐश, देयर आर मेनी, मेटाकॉर्न इज देयर एंड राइस हस्क इज देयर, ये सब यूज कर सकता है कॉन्क्रीट में इंस्टेड ऑफ सीमेंट. ये करने से क्रैक फ्री भी होता है और इट कैन बी लास्टिंग फॉर अ लॉन्ग टाइम. ड्यूरेबिलिटी ऑफ दैट ऑल्सो विल इंक्रीज क्वाइट अ लॉट. सो ऑल दिस मेजर्स आर देयर. बेसिकली देयर इज नो इश्यू ऑन दैट. थैंक यू वेरी मच. आने वाले दिनों में किस तरह से यहाँ का जो निर्माण कार्य है उसमें सुधार आएगा, नई तकनीकों? हिंदी या इंग्लिश? ओके. बहुत शुक्रिया आप सबका, आप यहाँ आए और मुझे बहुत अच्छा लग रहा है कि कंस्ट्रक्शन जैसे क्षेत्र के लिए आप में इंटरेस्ट है, आप रुचि रखते हैं, बहुत अच्छी चीज़ कर रहे हो. मैं मोटर्स के बारे में बात करूँगा. जैसे वॉल पुट्टी हुआ, प्लास्टर्स हुआ या टाइल एडेसिव्स हुआ, ये सारी चीज़ें हैं, ये कॉन्क्रीट में नहीं आती लेकिन कॉन्क्रीट के साथ ही आती है. मैं आपसे ये सवाल करूँगा कि आपके घर में जब कोई चीज़, कोई पेंट हो रहा है, कोई टाइल्स आप चेंज कर रहे हो, तो क्या आप देख रहे हो कि मीडिया में लेटेस्ट इन, क्या आप गूगल कर रहे हो? आप हज़ार चीज़ के लिए गूगल करते हो लेकिन क्या आप ये टेक्नोलॉजी गूगल कर रहे हो? आप नहीं गूगल करते, इसलिए आपको नहीं मालूम होता कि लेटेस्ट क्या हो रहा है. जैसे प्लास्टर, क्या आपको पता है रेडीमेड प्लास्टर आता है? वो मेसन या मिस्त्री आपके घर में आएगा, सैंड सीमेंट को मिलाएगा. अब वो कितना स्किल्ड है हमें मालूम नहीं. अगर वो सीमेंट को कम मिलाएगा तो आपका प्लास्टर उखड़ आएगा क्योंकि उसमें वो एडेजन होगा नहीं. अगर वो सीमेंट को ज़्यादा मिलाएगा तो आपके दीवारों में पेंटिंग करने के बाद क्रैक आएंगे और वो क्रैक रिपेयर करने के लिए आपको फिर खर्चा करना पड़ेगा. तो क्यों नहीं आप बाज़ार से रेडीमेड प्लास्टर ले रहे हो जो फैक्ट्री में बना है, जो परफेक्ट है, और आपके मिस्त्री को सिर्फ पानी डालना है और उसको यूज़ करना है, यानी कोई गलती नहीं हो सकती. नंबर वन. नंबर टू, क्या आपको पता है कि वॉल पुट्टी जो है वो सस्ती आ सकती है, ग्रे में आ सक कलर में आ सकती है और उसमें आपके पैसे बच सकते हैं. अब आप मुझे पूछेंगे वॉल पुट्टी वाइट क्यों है? तो वॉल पुट्टी, बहुत लोग बोलते हैं कि वॉल पुट्टी वाइट इसलिए है कि पेंट अच्छा लगना चाहिए. बिल्कुल नहीं. पुट्टी का एक ही काम है, प्लास्टरिंग करने के बाद वॉल को ज़ीरो ज़ीरो करना. अब वो कौन से कलर की है उसका इम्पोर्टेंट नहीं है क्योंकि पेंट का जो बेस है वो पुट्टी नहीं है, प्राइमर है, और प्राइमर वाइट ही है. तो आपका पेंट बहुत बेहतरीन दिखेगा अगर प्लास्टरिंग के बाद आप ग्रे पुट्टी लगाते हो, वो स्मूथ होती है दीवार, उसके बाद प्राइमर लगाते हो और पेंट लगाते हो. तो ऐसी काफ़ी चीज़ें हैं जिससे आप पैसे बचा सकते हो और बेहतरीन क्वालिटी ऑफ कंस्ट्रक्शन पा सकते हो.
हमारे दो दुश्मन हैं, रिपेयर और रिवर्क। रिवर्क मतलब हम करने के बाद हमें पता चलता है कि अरे हमने गलत किया, सबको उखाड़ो फिर से करो, ये हमारा दुश्मन है। और रिपेयर, रिपेयर मतलब क्या, अच्छा बनाया, बिल्डिंग हो गया, सब रेडी हो गया, एक साल में वापस रिपेयर के लिए आ जाता है। क्यों? हर रिपेयर और हर रिवर्क में हम सीमेंट वेस्ट कर रहे हैं, हम रेती वेस्ट कर रहे हैं, और सबसे इम्पॉर्टेंट हम पानी वेस्ट कर रहे हैं। बॉस, कंक्रीट और हम में या सीमेंट और हम में एक सिमिलर फंक्शन है, हम दोनों को खारा पानी नहीं चलता। आपको खारा पानी चलता है? नहीं चलता, हमको फ्रेश पानी चलता है। सीमेंट को भी फ्रेश पानी ही चाहिए, तो फ्रेश पानी दुनिया में कम है, हमें पीने के लिए चाहिए, तो वही सीमेंट यूज़ कर रहा है। और अगर सीमेंट को आप पानी दे रहे हो और उसमें रिपेयर और रिवर्क कर रहे हो, घड़ी घड़ी काम कर रहे हो, तो आप कितनी कितना बड़ा गुनाह कर रहे हो, ये आप सोचो। जाओ। आज जो हम यहाँ पे मिले हैं वो वर्ल्ड ऑफ कंक्रीट जो इवेंट हमारी जो हो रही है उसके बारे में इन्फॉर्मेशन देने के लिए मिले हैं। एंड ये हमारा शो जो हो रहा है वो 9th एडिशन ऑफ द शो है, और ये मुंबई में नेस्को में होने वाला है। इस साल और 200 कंपनीज आ रही है, जो लास्ट ईयर अराउंड 150-160 कंपनीज थी। वी हैव गॉट इवन बिगर रिस्पॉन्स, लॉट मोर कंपनीज आर कमिंग इन। एंड इन टर्म्स ऑफ इंडस्ट्री से अराउंड 10,000 से ज़्यादा इंडस्ट्री प्रोफेशनल्स एक्सपेक्टेड है। लास्ट ईयर वी हैड अबाउट 6,500 लोग आए थे, 6,500 से नियरली जो इंटरेस्ट दिख रहा है हमको, 10,000 से ज़्यादा इंडस्ट्री प्रोफेशनल्स आएंगे। सो ये क्या सिग्निफाई करता है कि जैसे ये इंडस्ट्री मूव हो रहा है जो राइट डायरेक्शन में, आज इंडिया का जो इकोनॉमी है स्पेशली विच इज़ गोइंग टू बी 5 trillion इकोनॉमी, उसमें से 1.4 trillion इज गोइंग टू कम फ्रॉम दिस कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री विच इज़ गोइंग टू बी नियरली 1/3 ऑफ आवर ओवरऑल इकोनॉमी। सो इतना जो ग्रोथ कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री में हो रहा है ये हमारे इवेंट में सिग्निफाई हो रहा है। हमको सारी जगह से सपोर्ट आ रहा है इस बार, गवर्नमेंट के अलग अलग स्टेक होल्डर से, BMC से यहाँ पे आ रहा है, गवर्नमेंट ऑफ महाराष्ट्र से आ रहा है, अलग अलग एसोसिएशन, बिल्डर्स एसोसिएशन ऑफ इंडिया से आ रहा है। सो दिस इज शोइंग और इकोनॉमी इज थ्राइविंग इन कंस्ट्रक्शन, बहुत जगह पे हो रहा है। कंक्रीट का जो यूज़ है वो बढ़ रहा है इससे, और कंक्रीट की कॉस्ट भी कम हो रही है, उसके नए नए टेक्नोलॉजी जो डिस्प्ले पे है वो आप जो यूज़ कर सकते हो अलग अलग इंडस्ट्रीज़ में जहाँ पे कंस्ट्रक्शन हो रहा है, वो सारी हमारे शो में मिलेगी। सो आई थिंक दिस इज़ समथिंग वी आर हैप्पी कि ये शो एक इंडिया को एक अलग हम एक छोटे रोल में प्ले करें कैटलिस्ट की तरह, जिससे इंडियन कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री को बहुत ज़्यादा बेनिफिट होगा ओवर द नियर फ्यूचर। G20 के बाद में काफ़ी देश इंटरेस्टेड हैं इन्वेस्टमेंट के लिए, कंस्ट्रक्शन के क्षेत्र में। इन टर्म्स ऑफ इंटरनेशनल पार्टिसिपेशन जो आपने सुना, वी हैव अबाउट 10% इंटरनेशनल पार्टिसिपेशन जो यूरोप से, जर्मनी से है, फ्रांस से है, इटली से है, US से कंपनीज आने वाली है ये शो में। सो अलग अलग G20 नेशन से भी पार्टिसिपेशन देखने मिल रहा है ये शो में। थैंक यू। काफ़ी सारी टेक्नोलॉजी मार्केट में है। प्रीवियसली हम लोग कोल्ड मिक्स से भरते थे, अभी भी ऑल ओवर इंडिया कोल्ड मिक्स से भरा जाता है। एक तो टेक्नोलॉजी कोल्ड मिक्स, दूसरा जो टेक्नोलॉजी है मास्टिक, तीसरा टेक्नोलॉजी है रैपिड हैंडिंग कंक्रीट, चौथा टेक्नोलॉजी है जियो पॉलीमर कंक्रीट। ये अलग अलग टेक्निक्स है जिसे हम गड्ढे भर जाते हैं, वेयर वी कैन फिल द पोर्टल्स विथ ऑल दिस डिफरेंट टेक्नोलॉजीज वेर एवर द पोर्टल्स ऑकर ऑन रोड्स। फॉर एग्जाम्पल नाउडेज वी आर यूज रैपिड हैंडिंग कॉन्क्रीट। रैपिड हैंडिंग कॉन्क्रीट टेक्नोलॉजी जैसे हम गड्ढे भरते हैं, वो एक बार गड्ढे भरने के बाद 6 घंटे में हम लोग ट्रैफिक, वी कैन ओपन फॉर ट्रैफिक आफ्टर 6 आवर्स। जियो पॉलीमर कॉन्क्रीट इज़ यूज वेयर पोर्टल्स ऑकर्स ऑन कॉन्क्रीट रोड्स। जब भी हम जियो पॉलीमर कॉन्क्रीट से गड्ढे भरते हैं, वी कैन ओपन दैट विद इन 1 आवर। सो अलग अलग टेक्निक है, अलग अलग टेक्निक अलग अलग जगह पे यूज़ किया जाता है। सिविल इंजीनियर को खाली देखना है कि कौन सी टेक्नोलॉजी कहाँ यूज़ कर सकते हैं। अभी काफ़ी मॉडर्न टेक्नोलॉजीज मार्केट में है, और ये टेक्नोलॉजी यूज़ करके अगर आप गड्ढे भरते हैं तो वो दोबारा गड्ढा नहीं होता है। या फिर जब आप सड़क बनाते हैं तो हम लोग ऐसी सड़क बनाना चाहिए कि
एक बार सड़क बनाने के बाद उसके ऊपर गड्ढे नहीं आना चाहिए, जैसे मैं बता रहा था अल्ट्रा थिन वाइट टॉपिंग। अगर आप अल्ट्रा थिन वाइट टॉपिंग से सड़क बनाते हो तो एक बार अल्ट्रा थिन वाइट टॉपिंग से अगर आप सड़क बनाते हो तो उसके ऊपर एक भी गड्ढा नहीं आता है। अगर आप सड़क कंक्रीट रोड से बनाते हैं तो कंक्रीट रोड पर भी गड्ढे नहीं आते हैं, ये एक्सपीरियंस बताता है। नहीं, आप कंक्रीट रोड, कंक्रीट रोड जब हम नया रोड बनाते हैं वो हम लोग कंक्रीट रोड यूज़ करते हैं, जब हमें रिपेयर करना होता है, रिहैबिलिटेशन करना होता है, तब हम लोग अल्ट्रा थिन वाइट टॉपिंग यूज़ करते हैं। थैंक यू सो मच। मेरा जो अपना मानना है, जो मेरी एक यार्ड स्टिक है, उसके हिसाब से बहुत सफल रही, और सबसे बड़ी सफल इसलिए रही कि बहुत हेल्दी इंटरेक्शन हुआ है, क्योंकि जो हमारे स्पीकर्स आए वो बहुत अपने अपने इंडस्ट्री के लीडर्स हैं, और सबसे बड़ी बात ये आई कि मीडिया बहुत अच्छे नंबर्स के अंदर टर्नआउट हुआ है, और मीडिया ने बहुत अच्छे प्रश्न किए हैं और बहुत अच्छी पेशेंस दिखाई है, क्योंकि ये सेक्टर को अगर हमने आगे लेके जाना है तो उसमें मीडिया का एक बहुत अहम रोल है, बहुत इंपॉर्टेंट रोल है, कि आप लोगों के पास जो एक लिखने की ताकत है वो किसी और के पास नहीं है। और ये सेक्टर तो मेरे ख्याल से सिर्फ भारत का ही नहीं, हर कंट्री के अंदर इकोनॉमिक, जिसे हम बोलते हैं ना कि इसका इंजन ऑफ ग्रोथ, वो है, लाइफलाइन है हर इकॉनमी की। और हमारा इवेंट जो 18 से 20 अक्टूबर में आने वाला है, और उसके लिए ये प्रेस कॉन्फ्रेंस होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि मुंबई में इवेंट है और मुंबई का मीडिया जब आएगा तो वो सेक्टर के बारे में भी आगे बात करेगा। और जो आपने अभी डिस्कशन में सुना होगा कि मेन फोकस जो हमारा इस इवेंट का, इस साल का हमने पोजीशनिंग की है, हर इवेंट की एक पोजीशनिंग होती है, उसको हमने बिल्कुल एक नया दिशा दी है, और वो है टेक्नोलॉजी। टेक्नोलॉजी पे हमने बहुत फोकस रखना है इस बार, क्योंकि एक टेक्नोलॉजी है जो भारत को और देशों के मुकाबले आगे लेके जा सकता है और कम समय के अंदर। और सबसे बड़ा, क्योंकि ये सेक्टर ऐसा है कि बहुत ट्रेडिशनल तरीके से कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज़ होती हैं, बहुत ट्रेडिशनल तरीके से मटेरियल्स का यूज़ होता है, लेकिन जो नई टेक्नोलॉजीज़ हैं वो कम समय के अंदर बेहतर क्वालिटी के प्रोडक्ट्स ला के देंगी। अब जैसे प्रीकास्ट है, प्रीकास्ट अब जितने भी मेट्रोज के बन रहे हैं या टनल्स बनती हैं उसमें सब प्रीकास्ट टेक्नोलॉजी यूज़ होती है। हम लोग रोबोटिक्स की बात कर रहे हैं कि कैसे रोबोटिक्स या ऑटोमेशन हमारे साइट्स में काम आ सकता है, ड्रोन टेक्नोलॉजी किस तरह से हमारे काम आ सकती है। और कल हमारी अहमदाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, उसमें हमें एक आइडिया और मिला कि ऐसे भी टेस्टिंग इक्विपमेंट्स हैं जो, जैसे हमारे बॉडी का स्कैन होता है, वो कंक्रीट के स्ट्रक्चर्स का स्कैन करती हैं मशीन, कि उसमें ये बता दें कि इसमें क्या कमी है और क्या इसके अंदर उसमें करेक्शन किया जाए। तो मतलब ऐसे ऐसी टेक्नोलॉजीज हैं, और ये जैसे अभी हम बात कर रहे थे कि पहले वेस्ट में टेक्नोलॉजी आती है फिर भारत में आती है, आने वाला समय ऐसा रहेगा कि भारत में टेक्नोलॉजी डेवलप होंगी और वेस्टर्न वर्ल्ड जो है वो भारत की टेक्नोलॉजी से इंस्पायर होगा। सो बहुत अच्छा हेल्दी कन्वर्सेशन रहा, और हमें बहुत अच्छा लगा कि आप सब के साथ हमारा बहुत एक कन्वर्सेशन ऐसा हुआ कि आप सब ने उसको सराहा, और अच्छे नंबर्स के अंदर आप लोग आए हैं। तो मेरी बस आपसे यही रिक्वेस्ट है कि सेक्टर के बारे में, इवेंट के बारे में अच्छा लिखें, मोर सो अबाउट सेक्टर, क्योंकि जैसे सेक्टर बढ़ेगा तो इवेंट का बढ़ना तो जायज़ है, तो लाजिम है। थैंक यू सो वेरी मच।